यहूद कहते हैं कि खुदा का हाथ गर्दन से बंधा हुआ है, यानी अल्लाह बखील है, उन्हीं के हाथ बांधे जाएं, और ऐसा कहने के सबब उन पर लानत हो। बल्कि उसके दोनों हाथ खुले हैं, वो जिस तरह और जितना चाहता है खर्च करता है। और ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये किताब जो तुम्हारे परवरदिगार की तरफ से तुम पर नाजिल हुई, इससे उनमें से अक्सर की शरारत और इनकार और बढ़ेगा।